भाई जानवरों के गजब कारनामे। नंबर 3, ये गोरिल्ले का बच्चा शैतानी कर रहा होता है और ये गोरिल्ला अपने बच्चे को मार देता है चांटा, लेकिन बच्चे की माँ को ये बर्दाश्त नहीं होता। अबे साले, तेरी इतनी औकात, तूने मेरे बच्चे पे हाथ उठाया। नंबर 2, अब ये डॉगी आराम से सो रहा होता है और मिट्ठू महाराज आते हैं डॉगेस भाई को डराने, वो भी भूत का खोल पहन के। नंबर 1, अब डॉगेस भाई की एक्टिंग देखो, बस पीछे वाला दिल छोटा पड़ रहा है भाई का, वरना सब कुछ सेम ही कर रहा है।